चलिए इसमें देखते हैं क्या समस्या है। ये देखिए इस प्रकार से भयानक आवाज़ आती है। चलिए इसको पूरा खोल के देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसको जो है सही करेंगे। देख सकते हैं पंखा ऊपर से हमने खोल लिया, पंखा आ गया है नीचे, ठीक है। ये देख सकते हैं वहाँ से जॉइंट हमने ओपन कर लिया है। अब इसको भी हम ओपन कर लेंगे, है ना, यहाँ से। और ये नट बोल्ट जो नीचे वाला खोल देंगे। कौन सा? ये वाला, ये जो है, तो अपना ये अलग हो जाएगा। चलिए जल्दी इसको खोल लेते हैं। तो देख सकते हैं नट बोल्ट जो है ओपन हो चुका है और कनेक्शन भी हमने यहाँ से खोल दिया है, ठीक है। ये देखिए ये वाला जो आपका अलग हो गया। अब चलिए इसको भी ओपन कर लेते हैं। सर्विसिंग करना पड़ेगा इसकी, और कुछ नहीं है। और आप भी जब ओपन किया करें तो एक फ़ोटो ज़रूर ले लें ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो। ये आपकी कॉमन है और ये आपकी रनिंग है, ये जो है स्टार्टिंग है। कंडेंसर की 2 वायर जो है आपकी देख सकते हैं इन दोनों में लगी हुई है ना। पंखे से आपकी 4 वायर निकली है, 2 रेड कलर की निकली है, 2 जो है ब्लू कलर की, ठीक है। तो इसको जो कॉमन बना दिया गया है, रेड और एक ब्लू को आपस में जॉइंट करके इसको जो है कॉमन बनाया गया है। ये देखिए ना। और ये वाली रेड वाली आपकी दूसरी जो बची है रनिंग हो गई, और ये वाली जो है स्टार्टिंग हुई। कंडेंसर के जो है एक रनिंग में लग गया, एक स्टार्टिंग में लग गया। चलिए इसको भी, ये देखिए, है ना, ये कंडेंसर ये अलग हो गया। अब बचे सिर्फ पंखे के 4 वायर। अब देखिए एक कॉमन है, ये आपका रनिंग है, ये जो है स्टार्टिंग है। हमेशा जो है आपको न्यूट्रल फेस इसमें देना है, स्टार्टिंग में कभी भी नहीं देना है। जो स्टार्टिंग वाली वायर है इसमें कभी नहीं देना है। और कॉमन रनिंग स्टार्टिंग कैसे पता करते हैं, इसका वीडियो जो है पड़ा हुआ है चैनल पे, आप जाके देख सकते हैं कैसे आप फाइंड करेंगे। देख सकते हैं तीनों पंखियाँ हमने खोल ली। ये आपको पेचकस लगेगा, है ना, इससे। चलिए ये हो गया। अब ये है पंखी का, लेकिन बीच में आप देखेंगे एक ये स्क्रू लगा है और एक ये लगा है, एक ये लगा है, ठीक है। तो तीनों को हम ओपन करेंगे। हो क्या रहा है कि देखिए, जैसे हम ये देखिए फ्री नहीं है, मैं साफ्ट घुमा रहा हूँ, है ना, तो पंखा पूरा घूम रहा है, मतलब ये जो है जाम। तो चलिए आप जो है यहाँ पे ऑयल डालकर भी देख सकते हैं, ये फ्री होना चाहिए, है ना। ऐसे अगर हम घुमा रहे हैं पकड़ के, तो ये पंखा जो है नहीं घूमना चाहिए, सिर्फ साफ्ट बस घूमनी चाहिए। अगर पंखा घूम रहा है इसका मतलब ये है कि आपका ये जाम है, इसकी सर्विसिंग की ज़रूरत है, या तो अंदर जो भी प्रॉब्लम होगा। चलिए हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, तीनों स्क्रू खोलूँगा। पहला ये, दूसरा ये सेंटर वाला जो सिंगल लगा है ना, और ये। तो देख सकते हैं हमने तीनों स्क्रू जो है ओपन कर लिए हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रू यहाँ वाला खुल गया, ये भी खुल गया, ये भी खुल गया। अब क्या करेंगे, इसको जो है ना, अगर आप एक्सपर्ट हैं, थोड़ा बहुत जानकारी है, तभी इस चीज़ को करिएगा, नहीं आप सिर्फ यहाँ पे ऑयल डालें और मिस्त्री को ले जा के दिखाएँ, है ना। लेकिन अगर आप मान लीजिए थोड़ी बहुत जानकारी रखते हैं, क्योंकि देखिए जब इसको निकालना हो तो सबसे ध्यान रखना पड़ता है, ये वायर अपनी खींचनी नहीं चाहिए और कहीं से कटनी नहीं चाहिए, है ना। तो चलिए मैं बताता हूँ। आराम से हम हल्का हल्का ठोकर देंगे ऐसे। तो चलिए इसको मैं बाहर से, देखिए हल्का हल्का ये छोड़ दिया, है ना। अब हम थोड़ा इसको ज़ोर से मारना पड़ेगा, तो हम बाहर लकड़ी के गुटका रख के और फिर इसको जो है ओपन करके मैं आ रहा है। और फिर ये जो है पल्ला आपका ये अलग हो जाएगा इस प्रकार से। और ये देखिए इसकी प्रॉब्लम भी क्या थी वो समझ में आ चुकी है। देख सकते हैं फैन में जो है बियरिंग लगी रहती है ना, जैसे कूलर की मोटर में पुश लगा रहता है, इसमें पुश नहीं लगा रहता है, बियरिंग लगी रहती है। और आप देख सकते हैं एक भी पूरा ये सूख गया है ना। अब ये जो है देखिए मैं घुमाता हूँ, ये पूरा टाइट है, ठीक। तो या तो आप ये बियरिंग चेंज करवा लें, या तो इसको बढ़िया तरीके से डीजल से कुछ धो के ग्रीसिंग कर दें बढ़िया, तो यही आपका चलने लगेगा। अभी फ़िलहाल में हम इसी को सफ़ा कर देंगे। देखिए अभी मूव नहीं कर रहा है, ये मैं ताकत लगा रहा हूँ, है ना, लेकिन थोड़ा सा बस हिल रहा है बस, है ना। ये देखिए इसको जो पूरा फ्री घूमना चाहिए, तो इसी वजह से जो है रगड़ रहा था। आप ध्यान से अगर देखेंगे तो जंग लगा हुआ अंदर, ठीक है। तो समस्या यही है। और बाकी ये वाली साफ्ट जो है देखिए, अब मैं इसको घुमा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए अब मैं साफ्ट घुमा रही, पूरा फ्री है।
ऊपर वाली बेयरिंग, एक बेयरिंग यहाँ भी लगी रहती है, ठीक, यहाँ भी एक बेयरिंग लगी रहती है, तो ये अपनी सही है। कैसे, ये देखिए ये पूरा घूम रहा है, फ्री है ना, साफ टाप की रुकी हुई है। पहले क्या हो रहा था, दोनों जो है पकड़े हुए थे, साथ में घूम रहा था। तो ऊपर वाली बेयरिंग सही है, ऊपर वाली नहीं पकड़ रही थी। कौन सी पकड़ रही थी, ये वाली, क्योंकि ये पूरा जाम है। तो चलिए इसको देखते हैं धुल के किसी चीज़ से, और फिर इसको जो है फिट करके देखेंगे चलता है कि नहीं। और आप भी ऐसा कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अब ये सुदर्शन चक्र जो है बन चुका है। बेयरिंग हमारे पास में जो है केरोसिन आया था, जिसको मिट्टी का तेल बोलते हैं। अब देख सकते हैं इस प्रकार से ये पूरा फ्री हो गई है ना। चलिए और घुमाते हैं एक बार, हल्का से घुमाते नहीं, चलिए ठीक है। कुल मिला के ये है कि ये देखिए, बस यही आपको करना है, सुदर्शन चक्र जो है बना देना है, और ये जो है सही हो जाएगी। ये देखिए बेयरिंग है ना, जो पहले घूम नहीं रही थी, मैंने यहाँ पे दिखाया, घूम नहीं रही थी ऐसे करके, है ना। आप देखिए आराम से ये जो है ये घूमने लगी। अब इसमें जो है हम थोड़ा ग्रीस भी डाल देंगे, है ना। ये देखिए, और बढ़िया ब्रश से भी सफ़ा कर सकते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए ऐसे कर देंगे। ये देखिए ना, अभी थोड़ा थोड़ा पकड़ रही है, इसको आपको बढ़िया से सफ़ा करना है। इस प्रकार से आपको सफ़ा कर लेना है ना, ब्रश से बढ़िया। ये हम उपाय बता रहे हैं कि अपने हाथ से कैसे ठीक है। मिस्त्री के पास अगर आप ले जाएंगे, तुरंत ये बेयरिंग चेंज कर देगा, 100 रुपये 150 रुपये ले लेगा एक बेयरिंग का। लेकिन हम इसको अभी ऐसे ये देख सकते हैं, ग्रीस हमने लगा दिया है, अभी पूरी तरीके से फ्री हो चुका है। और इसके ऊपर भी थोड़ा ऑयल डाल देंगे। इसमें इंजन ऑयल वैसे डालना चाहिए, लेकिन हमारे पास में मशीन वाला, सिलाई मशीन वाला ऑयल है, तो उसको भी हम यूज़ कर लेंगे। इसमें कोई प्रॉब्लम, ऑयल हम डाल दें ताकि ऊपर वाली बेयरिंग में भी चला जाए। सेम इसी प्रकार की बेयरिंग लगी रहती है यहाँ पे, है ना। यहाँ हम डाल देंगे तो वो भी जो है सूख गई होगी ग्रीस ऊपर की, जब नीचे वाले की सूख गई तो ऊपर की भी सूख गई होगी। तो ये हम डाल रहे हैं। चलिए अब हम इसको, जैसे हमने इसको ओपन किया था उसी प्रकार से इसको जो है हम फिट कर लेंगे। चलिए फिट करने के बाद फिर आपको चालू कर मारा है, और फिर ये जो है पल्ला आपका ये अलग हो जाएगा इस प्रकार से। और ये अब देखिए इसकी प्रॉब्लम भी क्या आती है वो समझ में आ चुकी है। देख सकते हैं फ़ैन में जो है बियरिंग लगी रहती है ना, जैसे कूलर की मोटर में बुश लगा रहता है, इसमें बुश नहीं लगा रहता है, बियरिंग लगी रहती है। और आप देख सकते हैं एक भी पूरा ये सूख गया है ना। अब ये जो है देखिए, मैं घुमाता हूँ, ये पूरा टाइट है, ठीक। तो या तो आप ये बेयरिंग चेंज करवा लें, या तो इसको बढ़िया तरीके से डीजल से कुछ से धो के ग्रीसिंग कर दें बढ़िया, तो यही आपका चलने लगेगा। अभी फ़िलहाल में हम इसी को सफ़ा कर देंगे। देखिए अभी मूव नहीं कर रहा है, ये मैं ताकत लगा रहा हूँ, है ना, लेकिन थोड़ा सा बस हिल रहा है बस, है ना। ये देखिए इसको जो पूरा फ्री घूमना चाहिए, तो इसी वजह से जो है रगड़ रहा था। आप ध्यान से अगर देखेंगे तो जंग लगा हुआ अंदर, ठीक है। तो समस्या यही है। और बाकी ये वाली शाफ्ट जो है देखिए, अब मैं इसको घुमा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए अब मैं शाफ्ट को घुमा रही हूँ, पूरा फ्री है। ऊपर वाली बेयरिंग, एक बेयरिंग यहाँ भी लगी रहती है, ठीक, यहाँ भी एक बेयरिंग लगी रहती है, तो ये अपनी सही है। कैसे, ये देखिए ये पूरा घूम रहा है, फ्री है ना, शाफ्ट आपकी रुकी हुई है। पहले क्या हो रहा था, दोनों जो है पकड़े हुए थे, साथ में घूम रहा था। तो ऊपर वाली बेयरिंग सही है, ऊपर वाली नहीं पकड़ रही थी। कौन सी पकड़ रही थी, ये वाली, क्योंकि ये पूरा जाम है। तो चलिए इसको देखते हैं धुल के किसी चीज़ से, और फिर इसको जो है फिट करके देखेंगे चलता है कि नहीं। और आप भी ऐसा कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अब ये सुदर्शन चक्र जो है बन चुका है। बेयरिंग हमारे पास में जो है केरोसिन आया था, जिसको मिट्टी का तेल बोलते हैं। अब देख सकते हैं इस प्रकार से ये पूरा फ्री हो गई है ना। चलिए और घुमाते हैं एक बार, हल्का सा घुमाते नहीं, मतलब चलिए ठीक है। कुल मिला के ये है कि ये देखिए, बस यही आपको करना है, सुदर्शन चक्र जो है बना देना है, और ये जो है सही हो जाएगी। ये देखिए बेयरिंग है ना, जो पहले घूम नहीं रही थी, मैंने यहाँ पे दिखाया, घूम नहीं रही थी ऐसे करके, है ना। आप देखिए आराम से ये जो है ये घूमने लगी। अब इसमें जो है हम थोड़ा ग्रीस भी डाल देंगे, है ना। ये देखिए, और बढ़िया ब्रश से भी सफ़ा कर सकते थे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए ऐसे कर देंगे। ये देखिए ना, अभी थोड़ा थोड़ा पकड़ रही है, इसको आपको बढ़िया से सफ़ा करना है। इस प्रकार से आपको सफ़ा कर लेना है ना, ब्रश से बढ़िया। ये हम उपाय बता रहे हैं कि अपने हाथ से कैसे ठीक है। मिस्त्री के पास अगर आप ले जाएंगे, तुरंत ये बेयरिंग चेंज कर देगा, 100 रुपये 150 रुपये ले लेगा एक बेयरिंग का। लेकिन हम इसको अभी ऐसे चल, ये देख सकते हैं ग्रीस हमने लगा दिया है, अभी पूरी तरीके से फ्री हो चुका है। और इसके ऊपर भी थोड़ा ऑयल डाल देंगे,
इसमें इंजन ऑयल वैसे डालना चाहिए, लेकिन हमारे पास में मशीन वाला, सिलाई मशीन वाला ऑयल है, तो उसको भी हम यूज कर लेंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पापा जी देखो जिम करने को कर। रुक जाओ, हल्ला ना करना अभी, हाँ? चुप। सोमू जाओ दादी पास जाओ। देखिए ये है मशीन वाला ऑयल हम डाल रहे हैं, ताकि ऊपर वाली बेयरिंग में भी चला जाए। सेम इसी प्रकार की बेयरिंग लगी रहती है यहाँ पे, है ना। यहाँ हम डाल देंगे तो वो भी जो है सूख गई होगी ग्रीस ऊपर के, जब नीचे वाले की सूख गई तो ऊपर की भी सूख गई होगी। तो ये हम डाल रहे हैं। चलिए अब हम इसको, जैसे हमने इसको ओपन किया था उसी प्रकार से इसको जो है हम फिट कर लेंगे। चलिए फिट करने के बाद फिर आपको चालू करके दिखा